हेलो गाइस, दिस इज विशाल जायसवाल। मैंने ऑर्डर किया है एम्ब्रेन का एक पावर बैंक। आप देख सकते हैं, ये पावर बैंक मैंने लिया है। 599 पड़ा है मुझे इसका। देखते हैं इसके अनबॉक्सिंग करके। पैकिंग बहुत अच्छी की है इसने। ये आ गया हमारा पावर बैंक, देख सकते हैं। एम्ब्रेन टेक्नोलॉजी इन योर लाइफ। ये जो मेरा मॉडल है वो P11221799 एन है, मेड इन इंडिया। चलिए इसे खोल कर देखते हैं कैसा है। अच्छी खासी पैकिंग कर रखी है। मैं करता हूँ साइड। ये खुल गया। ये देखिए, ये रहा पावर।